نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي. اللهم فقهنا في الدين، اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. آمين يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إن شاء الله آج ہم اپنے 51st کلاس میں فتح مکہ کے بعد کے واقعات کمپلیٹ کر کے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مکہ میں سٹے تھا اس کو کمپلیٹ کر دیں گے ان شاء اللہ. 18 یا 20 رمضان 8 ہجری کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں داخل ہوئے تھے، مدینہ کو 10 رمضان میں چھوڑا تھا اور 18 یا 20 کو مکہ میں داخل ہو چکے تھے. اور داخل ہونے کے بعد فتح کے دن کی پوری ڈیٹیلز ہم نے پڑھ لی تھی. اب اس تاریخی دن کے بعد اگلے دن کیا ہوا یا اس سے آگے کی کیا مصروفیات تھیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جو مکہ میں سٹے تھا جو کہ خود تقریباً 19 دن کا تھا، 19 دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم پھر مکہ میں رہے ہیں، ان تمام دنوں میں کیا کیا واقعات ہوتے رہے وہ انشاءاللہ ہم پڑھیں گے. اس سے پہلے ہم نے دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں داخل ہوتے ہوئے قصوہ پر سوار تھے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی تھی، اور سورت الفتح پڑھتے ہوئے آپ داخل ہوئے، سجدے کی پوزیشن میں آپ داخل ہوئے، اور اسامہ بن زید آپ کے ساتھ سوار تھے اور حضرت زبیر بن عوام جو ہیں وہ علم بردار تھے، جھنڈا ان کے پاس تھا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا. اس کے بعد اندر داخل ہونے کے بعد ہم نے ڈیٹیلز پڑھ لی تھی. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کعبہ کے اندر داخل ہوئے تو عثمان بن طلحہ جو تھے ان کے پاس پہلے بھی چابی تھی، اور واپس نکل کر بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ امانتیں جو ہیں اللہ کا حکم ہے کہ امانتیں ان کے حقدار کو ہی دی جائیں، تو چابی عثمان بن طلحہ کو ہی دی جائیں گی، انہیں دوبارہ کبھی سونپ کر یہ ذمہ داری دی گئی. اور آج تک جو کعبہ کی چابی ہے دروازے بدلے گئے ہیں، چابیاں بھی نئی سے نئی بدلی گئیں، لیکن الٹیمیٹلی ہے انہی کے ڈسینڈنٹس میں، انہی کی نسلوں میں ابھی بھی کعبہ کی چابی موجود ہے، اور جب بھی کسی کو انٹر ہونا ہوتا ہے تو وہ انہی سے لی جاتی ہے، انہی کے خاندان والوں سے لی جاتی ہے. اور میں نے بتایا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جب وہاں پر رہنے کی بات ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عقیل نے گھر چھوڑا ہی کدھر ہے جو ہم ادھر آئے. ابو طالب کا گھر انہوں نے بیچ دیا تھا، اور عقیل جو تھے وہ بھی فتح مکہ کے بعد انہی دنوں میں اسلام قبول کیا انہوں نے، ان کے حضرت علی کے جو بڑے بھائی تھے، عقیل تھے، پھر جعفر تھے، پھر حضرت علی تھے، اور ان سب سے بڑے بھائی طالب تھے. تو طالب اور عقیل جو تھے، طالب کا تو نہیں پتا لیکن عقیل نے ابھی فتح مکہ کے بعد اسلام قبول کریں گے. تو الحجون مکہ میں مقام ہے، کعبہ کے قریب ہی تھا، وہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خیمہ لگایا اور وہیں پر آپ نے پھر سٹے کیا. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو خطبہ تھا فتح مکہ کے دن وہ ہم نے آلریڈی پڑھ لیا تھا کل کی کلاس میں. بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مزید لوگوں کو اتنے دن جو 19 ڈیز کا سٹے تھا اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسلسل نماز پڑھواتے تھے، امامت کرواتے تھے، اور ساتھ ساتھ ڈیفینیٹلی لوگوں کو خطاب کرتے تھے. مختلف چھوٹے چھوٹے خطبات آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے درس کے لیے، تعلیم کے لیے ان تمام دنوں میں فرمائے. ان میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات پر زور دیا کہ مکہ شروع سے لے کر آخر تک حرم تھا، حرم رہے گا، ہمیشہ حرم ہی ہوگا، اس کی حرمت کو کبھی بھی پامال نہیں کیا جائے گا، نہ ہی اس کی حرمت کبھی ختم ہوگی. یعنی اس میں جو کام کرنے منع ہے، حرام ہے، وہ ہمیشہ حرام ہی رہیں گے. یہاں پہ قتل و غارت گری، جنگ و جدل، شکار کرنا، اسلحہ لے کر عام موومنٹ کرنا، یہ سارا کچھ، اور اس کے علاوہ اور بھی بہت ساری چیزیں، بلا وجہ درخت کاٹنا، جھاڑیاں اکھیڑنا وغیرہ وغیرہ، کسی کو بھی نقصان پہنچانا کسی بھی قسم کا، یہ سب یہاں پر حرام ہی رہے گا، یہ مکہ ہمیشہ حرم ہی رہے گا. اور اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے باقاعدہ شراب اور بت پرستی کے حرام ہونے کو ایکسپلین کیا، اور ساتھ ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب بت، اب ڈیفینیٹلی وہ لوگ صرف بت پرستی نہیں کرتے تھے بلکہ بت بنا بنا کے بیچتے بھی تھے. پرانے زمانوں میں ارد گرد کے قبیلوں سے جب ان کے پاس حج کرنے کے لیے لوگ آتے تھے تو یہ ان کو، یہ ان کا ایک طرح سے ٹریڈ بھی تھا کہ بت بنا کے ان کو بیچتے تھے. اور مکہ کے بت ظاہر سی بات ہے پھر چلتے بھی زیادہ تھے، فیمس بھی زیادہ تھے کہ جی یہ مکہ کے بت ہیں. تو اس چکر میں پھر مکہ انہوں نے بت پرستی کا مرکز بنایا ہوا تھا نا ایک طریقے سے. تو اگر یہ کفار نے یا مشرکین نے اگر کسی علاقے کو صحیح سے ڈیفینڈ کرنا ہوتا، اس کا دفاع کرنا ہوتا، تو وہ مکہ ہی ہوتا، اپنی بت پرستی کو بچانے کے لیے، بت پرستی کے مرکز کو بچانے کے لیے. لیکن انہیں پتا تھا کہ اب ساری بات ختم ہو چکی ہے، اب اس میں کوئی جان کوئی زور نہیں رہا، ہمارا یہ دعویٰ ہی غلط ہے کہ بت پرستی
एक कोई सही अकीदा है, ये है ही गलत बात। बुत हमें किसी तरीके से बचा ही नहीं सकते। अबू सुफियान ने भी फतह के मौके पे यही कहा ना कि पता चल गया कि अल्लाह ये, अगर अल्लाह एक ना होता तो अब के बुत कुछ ना कुछ तो हमारी मदद कर ही देते, लेकिन उन्होंने कुछ भी हमारी मदद नहीं की। और अल्टीमेटली बगैर किसी रिटेलिएशन के, बगैर आगे से कुछ भी फेस किए, कोई बड़ा रुकावट फेस किए, मुसलमान एंटर हो गए मक्का में अमन और सलामती के साथ और मक्का फतह हो गया। तो ये बुत फिर बेचे भी जाते थे, तो जब इन्होंने देखा कि शराब और बुत परस्ती हराम है तो इन्होंने सोचा कि उन्हें सस्ते दामों बेच देते हैं। तो आपसे सलम ने फरमा दिया कि नहीं, जो चीज हराम है उसकी तिजारत भी हराम है, ये बेचे भी नहीं जाएंगे। तो शराब बहा दी गई, बुत सारे के सारे तोड़ दिए गए। जो बड़े बड़े बुत थे उनको हमने कल पढ़ा 360 बुत मक्का वाले, उनको आपसे सलम ही उनकी तरफ झड़ी छड़ी करते थे और आयत पढ़ते थे, वजा अल हक को वजह कल बातिल इन बातिल काना जहूखा, और उनको आपसे सलम खुद तोड़ते गए। हबल जो था वो ऊंची जगह पे मौजूद था जिस तक एक शख्स का पहुंचना मुश्किल था, तो आपसे सलम ने अपने कंधों पर हजरत अली को खड़ा किया और हजरत अली ने उसको ऊपर से वार करके फिर गिरा दिया और तोड़ दिया। और किसी किस्म की कोई रिटेलिएशन नहीं थी, कोई सामने नहीं आया कि जी आप हमारे बुतों को क्यों तोड़ रहे हैं, आप इन्हें क्यों कह रही हैं, कोई उनकी इज्जत रह गई हो, कोई उनकी वैल्यू अहमियत रह गई हो, ऐसा कुछ भी नहीं था। सबको अब इस चीज का एहसास हो गया था कि अल्लाह ही वाहिद माबूद है, अल्लाह ही इबादत के लायक है, अल्लाह के अलावा किसी की ताकत नहीं है, किसी का इकतदार नहीं है, किसी की बादशाहत नहीं है। घरों के अंदर हर एक ने अपने छोटे छोटे बुत भी बना रखे थे, उनको खुद ही तोड़ने का हुक्म दिया गया, वो लोगों ने खुद अपने अपने बुत तोड़े। जो बाकी बड़े बुत थे हुबल के वजह इलावा, उज्जा जो बुत था वो मक्का से बाहर नखला के मकाम पर नसब था, उसके लिए खालिद बिन वलीद को आप सल्लम ने भेजा कि आप वहां पर तोड़ कर आए। तो वहां पर जो लोग मौजूद थे ना, उन्होंने एक शख्स ने कुल्हाड़ी लेके ना इसके उज्जा के गले में डाल दी और उज्जा को बोला कि अब तुम खुद अपने आप को बचाओ, हम तो कुछ नहीं कर सकते, और लोग चले गए। तो उज्जा ने भी क्या बचाना था खुद को, तो खालिद बिन वलीद ने फिर उसको भी तोड़कर मस्मार कर दिया। यानी लोगों के लिए ये बड़ी निशानी थी कि ये तुम लोग इनको कह भी दो तो ये खुद को बचा नहीं सकते, और ना भी कहो फिर भी ये खुद को नहीं बचा सकते, ये कुछ है ही नहीं। इसके बाद मनात जो है वो मदीना के करीब था, मदीना से तकरीबन 7 मील दूर फासले पे मौजूद था, तो मनात को भी तोड़ा गया। फिर सवार जो बुत है वो यम्बा के अतराफ रबात में था, तो आपसे सलम ने डिफरेंट सहाबा को दूर दूर भेजा इन बड़े बड़े बुतों को तोड़ने के लिए। आपसे सलम बुखारी की हदीस से हमें पता चलता है कि मक्का में 19 दिन आपसे सलम रहे, तो वहां पर आपने कसर नमाजें अदा की मक्का में। और सिंस आपसे सलम अमामत करते थे ना, तो कसर नमाज अदा करते थे। अगर हम कहीं पे भी जाते हैं सफर करके और वहां पे हम मस्जिद में नमाज पढ़ रहे हैं, तो अगर इमाम हजर का है, हाजिर है नमाज, वो पूरी नमाज पढ़ रहा है, तो जाहिर है पूरी नमाज हम पढ़ेंगे। इमाम कसर पढ़ रहा है तो फिर पीछे हम भी मुसाफिर जो है वो कसर पढ़ेगा। अगर इमाम मर्द हैं, वो कहीं जाते हैं जमात के साथ नमाज पढ़ रहे हैं और इमाम पूरी नमाज पढ़ रहा है, तब वो कसर नहीं करेंगे, तब वो पूरी नमाज ही पढ़ेंगे। अक्सर लोग इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं। तो कसर नमाजें वो पढ़ेगा जो कि या तो वो खुद इमाम है या वो इमाम के पीछे, जैसे औरतें इमाम के पीछे नहीं पढ़ रही हैं तो वो कसर नमाज पढ़ेंगे। तो फिर मक्का को अंदर से बाहर से हर तरीके से हर तरफ से बुतों से मुकम्मल तौर पे पाक कर दिया गया। और मैंने बताया था फतह मक्का क्या है, एक आलमगीर तारीखी फतह जो अल्लाह ताला ने मुसलमानों का था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का, वो शहर जहां से आप सल्लम को निकाल दिया गया था, आपको छोड़कर जाना पड़ा था, आपके लिए कोई अमान नहीं थी, कोई पनाह नहीं थी, कोई पूछने वाला नहीं था, जान को खतरा था, बल्कि कत्ल की साजिशें हो रही थी और कत्ल होने वाला था जब आपसे सलम को अल्टीमेटली निकलना पड़ा, सारे मुसलमानों को निकलना पड़ा। और 8 साल लगे हैं, सिर्फ 8 सालों के बाद वापस अल्लाह ताला ने फतह मुसलमानों को दी। अलआकिबतु लिलमुत्तकीन, अल्टीमेटली जो फतह है, जो नतीजा है ना, जो कंक्लूजन है, जो सक्सेस है, कामयाबी फलाह, वो सिर्फ और सिर्फ मुसलमानों के लिए। चाहे बीच में जितनी भी मुश्किल आए, जितनी भी लंबी मुश्किल हो, जो भी मुश्किल हो, इस्तकामत, कुर्बानियां, फिर मुस्तकिल मिजाजी, अल्लाह पर तवक्कल, इंसान की मेहनत, सही जिहाद, ये सारा कुछ अल्टीमेटली मुत्तकीन और डेफिनेटली तकवा, ये तकवा होना भी जरूरी है, तकवा में ईमान शामिल हो जाएगा। तो तकवा इन दी एंड मुसलमानों को फतह की तरफ लेकर जाता है। और मकसद पे हमने बात कर ली थी कि मक्का को फतह करना तौहीद को कायम करना था बेसिकली,
अल्लाह के नाम को, अल्लाह के दीन का गलबा करना, कोई इसमें कोई पर्सनल बेनिफिट नहीं था, कोई ये मोटिव्स नहीं थे कि जी अरब जो है वो फातह कहलाए, या अरब का रूल हो, या नाम हो, या फेम हो, ऐसी कोई भी चीज नहीं थी, बल्कि सिर्फ और सिर्फ दीन का गलबा हो। जितनी मर्तबा पूरे इस्लाम में जिहाद हुआ है, मुसलमानों ने डिफरेंट फतुहात की हैं, डिफरेंट जोग्राफियाई लोकेशंस पर गए हैं, रोमन एम्पायर को गिराया, पर्शियन एम्पायर को गिराया, जो जो किया, इजिप्ट में गए, इतनी दूर दूर तक इस्लाम को फैलाया। मकसद क्या था? मकसद ये था कि अल्लाह के दीन को गालिब किया जाए। मकसद ये नहीं था कि उन लोगों की रिसोर्सेज ले ली जाएं, उनका लैंड छीन लिया जाए, उनकी जगहों पे हम जाके रहें, उनकी तिजारत पर हमारा कब्जा हो, ये इस तरह के कोई मकासद नहीं थे। या फिर जी हमारी नस्लें फैल जाएं, हम फैल जाएं हर जगह पे, हम ही हम हो, ये भी मकसद नहीं था। मकसद सिर्फ और सिर्फ एक था, और वो था कि जो दीन कायम होगा ना, जो सिस्टम होगा रन करने का, ये जो पूरी जमीन जो अल्लाह की जमीन है, उस अल्लाह की जमीन के ऊपर जो सिस्टम चलेगा, जो कानून नाफिज होगा, वो कानून अल्लाह का होगा। और उस अल्लाह के कानून को नाफिज करने के लिए फिर इन फतुहात को मुसलमानों ने कंटिन्यू किया और आगे तक गई है। इसीलिए मक्का की फतह पे रुक नहीं गए। इसके बाद गजवाए हुनैन हुई है, फिर ताइफ में, फिर गजवाए तबूक, रोमन्स की तरफ चले गए, ठीक है। तो इन सारों का मकसद क्या था? यही कि अल्लाह का दीन नाफिज किया जाए। जो और अल्लाह का दीन क्यों नाफिज किया जाए? क्योंकि अदल वाला, एतदाल वाला दीन है ही ये। अगर किसी और का दीन नाफिज होगा, किसी भी और का सिस्टम कानून नाफिज होगा किसी भी और मुल्क में, वहां पे जो गरीब हैं, जो मजलूम हैं, उनको अदल कभी मिल ही नहीं सकता। अगर हम चाहते हैं कि जालिम मजलूम, ये सिस्टम ऑप्रेस करने वाला, ऑप्रेशन वाला खत्म हो जाए, हर एक को अदल मिले, जिसको कोई नहीं पूछता, जो कमजोर लोग हैं मुआशरे के, उनको भी अदल मिले, तो उसका एक ही हल है कि जी अल्लाह का सिस्टम नाफिज हो जाए, अल्लाह के कानून के मुताबिक फैसले हो, उसके मुताबिक चला जाए। और किसी का भी हम सिस्टम अल्लाह के मुकाबले में ले आएंगे ना, उसमें अदल नहीं होगा। नुकसान किसका? इंसान का अपना नुकसान। अल्लाह अल्लाह ने अपने फायदे के लिए नहीं रखा। अल्लाह को हमारे फायदे नुकसान की जरूरत नहीं है। हमारे अपने फायदे के लिए जो जिसने हमें पैदा किया, बेस्ट सिस्टम हमें दे ही वो सकता था। जो हमारा खालिक है, वही एक अच्छे कानून का खालिक भी हो सकता है, जिसके जरिए से अदल और इंसाफ हो सकता है। ये मकसद था जिसको लेकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चले। उसके बाद सहाबा ने उसको कंटिन्यू किया, और इतनी फतुहात फिर मक्का, फतह मक्का के बाद भी होती चली गई। इसके बाद फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 19 दिन जो रहे, तो उसमें फिर खालिद बिन वलीद को, जो बाहर वाले कबीले थे ना, जो थोड़े बहुत छोटे मोटे कबीले बुत परस्त रह गए थे, उनको भी पैगाम दिया गया ना, और वो फौरन जाहिर इस्लाम में आ गए। तो मक्का जो बुत परस्ती का मरकज खत्म, तो बाकी भी फिर बाकियों ने अपने बुत खुद ही तोड़ दिए, और वो आहिस्ता आहिस्ता इस्लाम में आने लगे। तो ये जो बनू जुज़ैमा कबीला था, इसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हु को भेजा, जो कि आपको पता है नए मुसलमान हुए वे साल भी नहीं हुआ था, कुछ महीने 7 हिजरी के एंड एंड पे या 8 हिजरी के स्टार्ट में ये मुसलमान हुए थे। तो इनको जब भेजा है, अच्छा बनू जुज़ैमा के साथ इनके कुछ पुराने ताल्लुकात थे जो कि इतने अच्छे नहीं थे, इन्होंने एक दूसरे के बंदे मारे हुए थे। तो जब एक दूसरे के बंदे, कबीलों के बंदे मारे हुए होते हैं, तो एक रिवेंज, इंतकाम वाली फिजा होती है। तो जब खालिद बिन वलीद अपनी फौज लेकर आए हैं, लश्कर लेकर आए हैं, तो बनू जुज़ैमा ने जब देखा है, तो इन्हें लगा कि पता नहीं जंग होने लगी है, ये हम पे हमला करने लगे हैं। इन्होंने आगे से लड़ने की कोशिश की है, हमला इन्होंने किया। खालिद बिन वलीद सिर्फ अपना लश्कर लेकर गए थे पैगाम देने के लिए, लेकिन बनू जुज़ैमा को लगा कि नहीं, ये खालिद बिन वलीद आए हैं, तो हम पे हमला होगा, ये हमसे बदले लेंगे। तो इन्होंने हमला किया है, मुशरिकीन ने। आगे से फिर खालिद बिन वलीद ने जवाबी हमला किया है, इस चक्कर में कुछ लोग मारे भी गए, और अल्टीमेटली बनू जुज़ैमा के जो कुछ लोग थे ना, उन्होंने कहना शुरू कर दिया सबाना सबाना, यानी असलमना असलमना, हमने इस्लाम कबूल किया। लेकिन असलमना कहने के बजाय उन्होंने कहा सबाना सबाना। पुराने जमाने में जो सेबियंस थे, जिनका जिक्र कुरान में भी आता है, साबियून जो है, वो बेसिकली वो भी अहले किताब में से ही थे कुछ। तो जब भी कोई मुसलमान होता था ना, तो ये मुस्लिम तो सबाना भी कह देते थे कि जी ये भी उनकी तरह हो गए, बेसिकली तौहीद पर आ गए, इस्लाम कबूल कर लिया। तो सबाना का मतलब असल में यही था कि हमने इस्लाम कबूल कर लिया। लेकिन हजरत खालिद बिन वलीद को या तो समझ नहीं आई, या फिर उन्होंने उनको एक्सेप्ट नहीं किया,
कंफ्यूजन क्रिएट हुई, जिस तरीके से हजरत खालिद ने उनको भी मार दिया और बाकी सहाबा से भी कहा कि इनसे जंग करें। तो जो बाकी उसमें अब कुछ बड़े सहाबा भी थे, जैसे हजरत अब्दुलरहमान बिन औफ रजी अल्लाह ताला अन्हो, जो कि अशरा मुबशरा में आपको पता है वो भी मौजूद थे, उन्होंने साफ इनकार कर दिया भाई हम तो इस तरह जंग नहीं लड़ेंगे, लेकिन हजरत खालिद ने उन्हें फोर्स किया, वो नहीं माने। अल्टीमेटली जाहिर फतह तो होनी थी, छोटा सा इलाका था, मुश्रिकीन तो खत्म हो गए। तो वापस आए तो हजरत अब्दुलरहमान बिन औफ ने आपसे सलम से शिकायत की कि खालिद ने इस तरह किया और इस तरह कहा और इस तरह हमसे बहस की। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत खालिद बिन वलीद से फरमाया कि मेरे सहाबा को कोई कुछ ना कहे, मेरे सहाबा के बारे में कोई कुछ गलत बात ना करे और इनके आगे कोई ऊंचा ना बोले कि अगर तुम लोग ओहद के पहाड़ के बराबर भी सोना सदका कर दो ना, इनके साथ तो मुकाबला नहीं कर सकते, इनकी नेकियों के साथ तो मुकाबला नहीं कर सकते। ये वाक्या हमारे लिए क्यों अहम है? इसी हदीस की वजह से अहम है कि आपसे सामने फरमाया मेरे सहाबा को कोई कुछ ना कहे, यानी हजरत खालिद बिन वलीद खुद भी सहाबी थे लेकिन लेट कॉन्वर्ट थे, और बाकी सारे हजरत अब्दुलरहमान बिन औफ शुरू के जो फर्स्ट 6-7 कॉन्वर्ट थे ना, हजरत अबू बकर शुरू में इस्लाम ले आए थे ना, मर्दों में से आजाद मर्दों में पहले थे, उन्होंने आगे जिनको कन्वर्ट किया था ना उनमें हजरत अब्दुलरहमान बिन औफ बिल्कुल पहले 6-7 लोगों में से। तो उनकी अहमियत और उनका रुतबा कितना ज्यादा है कि लेट कॉन्वर्ट्स को जो कि सेल्फ सहाबा हैं उनको आपसे सलम कह रहे हैं कि इनको कुछ नहीं कह सकते, तो इनके साथ मुकाबला भी नहीं कर सकते, तो फिर हमारा क्या हाल होगा? हम हो गए या हमारे मुसलमानों के जितने भी फिरके आप कर लें सारे के सारे, उनकी क्या वैल्यू हो सकती है किसी भी सहाबी के सामने? तो ये जो आपसे सलम का कहना है कि मेरे सहाबा को कोई कुछ ना कहे, यानी कुछ बुरा ना कहा जाए उनको, कि हम ओहद के पहाड़ के बराबर भी सोना अगर सदका कर देते हैं, सदके की कितनी फजीलत, हम इनकी नेकियों की बराबरी नहीं कर सकते। तो जो लोग कहते हैं फिर सहाबा के बारे में नाउजु बिल्ला कुछ ना कुछ गलत, कितना बड़ा गुनाह करते हैं वो, ये हमें समझने की जरूरत है इस वाक्य से। दूसरा, हम लोग भी कभी कैजुअल ले जाते हैं, हमारी भी जुबान कभी फिसल जाती है, कभी अक्सर आजकल हम देखते हैं ये नोट्स लिखे हुए होते हैं या फिर स्टोरीज लिखी होती हैं उसमें वैसे ही नाम लिखे हुए होते हैं, ऐसी बातचीत कर रहे होते हैं जैसे कि जनरल डिस्कशन हो रही है, जैसे कोई आम सा बंदा है जिसके बारे में बात हो रही है, कोई आम से बंदे की कहानी है। हालांकि सहाबा के बारे में पुराने जमानों में अलबत्ता ऐसे नहीं था, हमारे जो गुजर गए हमारे नाना दादा, इवन हमारी पहली जनरेशन जो थी नाना दादा वालदेन वगैरह, उनके जमाने में भी ऐसा नहीं था कि इनको कैजुअली लिया जाए या कैजुअल ट्रीट किया जाए, बहुत ज्यादा रिस्पेक्ट के साथ ट्रीट किया जाता था, सहाबा के नाम लिए जाते थे, उनके वाकयात सुनाए जाते थे, इज्जत और एहतराम का दामन नहीं छोड़ा जाता था। आजकल हमें खैर वो जो अच्छी वाली उर्दू थी वो बोलनी ही भूल गई है, तो वो अच्छी वाली उर्दू को हमने वो जो आम सी उर्दू और कैजुअल लैंग्वेज के साथ जो रिप्लेस किया है ना, और वही कैजुअल लैंग्वेज फिर हम ये भी नहीं ख्याल करते कि उसमें कितने इज्जत वाले वर्ड्स हैं, क्या है क्या नहीं, वैसे ही बोलते। तो बहुत ज्यादा जरूरत है कि हम अच्छे अल्फाज इस्तेमाल करें, तो हमारी जुबान से क्या निकल रहा है उसका ख्याल करें। फिर इसी दौरान में ये जो हजरत साद बिन वकास का बहुत फेमस वाक्य आता है कि वो सख्त बीमार हो गए और इनको लगा कि ये अब मरने वाले हैं, ये अब डेथ बेड के ऊपर हैं, करीबुल मर गए, और हालांकि हमें पता है ये बाद में इन्होंने इतनी फतुहात की हजरत उमर के जमाने में, लेकिन फिलहाल इन्हें लगा कि बस खत्म होने वाले थे। इन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि या रसूल अल्लाह मेरी दो बेटियां ही हैं, तो मैं उनके अलावा जो मेरे बाकी रिश्तेदार हैं इतने उनको मैं अपनी विरासत में से हिस्सा दे दूं, आधा उनको दे दूं, आधे से ज्यादा, थर्ड फोर्थ थ्री फोर्थ उनको दे दो, क्वार्टर। तो आपसे सर ने कहा कि नहीं इतना ज्यादा नहीं तुम दे सकते, तो इन्होंने कहा कि अच्छा आधा आधा दे दूं, तो आपसे सर ने कहा कि नहीं इतना भी नहीं तुम दे सकते, फिर इन्होंने कहा कि अच्छा मैं 1/3 दे दूं, 3 हिस्से करके एक हिस्सा सिर्फ अपने बाकी रिश्तेदारों को दे दूं, तो आपसे सर है कि ये भी ज्यादा है लेकिन ठीक है इतना तुम दे दो, इतना तुम वसीयत कर सकते हो अपनी विरासत के अलावा। रसूल सल्लम ने फरमाया कि लेकिन ज्यादा हक किसका बनता है? वारिसों का बनता है, वारिसों का ये ज्यादा हक है कि उन्हें तुम अमीर छोड़ के जाओ, उन्हें तुम मिस्कीनी या मोहताजी की हालत में ना छोड़ के जाओ कि वो बाद में इधर उधर मांगते रहें, चाहे वो बेटियां चाहे वो बेटे हैं, और जब उन्हें विरासत तकसीम हो चुकी है उसके बाद मैक्सिमम 1/3, 1/3 से ऊपर तो जा ही नहीं सकते, और उससे नीचे नीचे रहो तो ज्यादा अच्छा, कि वो तुम जिसको चाहे वसीयत कर सकते हो। तो अभी भी यही रूल हम फॉलो करते हैं। इसके बाद ये जो बहुत फेमस वाक्य आता है बनु मखसूम की, जो फातिमा थी जिन्होंने चोरी की और आप ने हुक्म दिया कि इनके हाथ काट दिए जाए, ये वाक्य भी इधर ही हुआ था।
तो फिर इनके हाथ जब काटे जाने लगे तो इनके जो रुआसा थे उन्होंने हजरत उसामा बिन जैद से कहा कि आप सिफारिश करें आपसे सलम से जाकर, आप हुब्बुन नबी हैं, आपसे सलम इतना मोहब्बत करते हैं और आपकी किसी बात को रद्द नहीं करते, आप जाके बात करें कि इनको छोड़ दें, सिफारिश कर दें। तो हजरत उसामा की क्या एज थी उस वक्त, 15-16 इस तरह टीन एज में थे, इतनी ज्यादा हिकमत नहीं थी, तो उन्होंने ये नहीं सोचा कि ये हुदूदुल्लाह है, इनको तोड़ा तो नहीं जा सकता किसी भी इंसान के लिए, या ऐसे मामलात में किसी की सिफारिश कबूल कर ली, किसी पे कानून नाफिज कर दें, किसी पे कानून ना नाफिज करें उसकी स्टेटस की वजह से, उसके कबीले की वजह से, सिफारिश की वजह से, इसी तरह तो खराब होते हैं हालात, इसी तरह तो इंसान फिर अदल नहीं कर पाता। लेकिन उन्होंने जाके आपसे सलम से बात कर ली कि यार रसूलल्लाह उनकी सिफारिश है तो उन्हें छोड़ दें, इस तरह की चीज। तो आपसे सलम ने उस वक्त गुस्से का इजहार किया और उन्होंने कहा कि उसामा तुम मुझसे ये बात कर रहे हो कि खुदा की कसम अगर मेरी बेटी फातिमा भी होती इसकी जगह तो उसके भी मैं हाथ काट, हुदूदुल्लाह को बदला नहीं जा सकता। ठीक है, तो ये तब का वाक्य था। हजरत आयशा फरमाती हैं कि ये जो फातिमा थी ये बाद में भी आपसे सलम के पास आया करती थी और मसले मसाइल पूछने के लिए, समझने के लिए इसके बाद भी आया करती थी। यानी ऐसा नहीं है कि कोई जैसे कोल्ड वॉर होती है वो शुरू हो जाए या बुरे जज्बात आ गए दिल के अंदर, ऐसा नहीं है। जिसने जो किया उसने नतीजा भुगता और बाद में वो सीखने सिखाने और इस तरह विजिट भी किया करती थी। इसके बाद मशहूर सहाबा जो कि बाद में इस्लाम कबूल किया फतह मक्का के बाद, पहले ये सारे सहाबी अब वो थे जो कि भाग गए सिवाय उम्मे हानी के। उम्मे हानी का मैं पहले फिर बता देती हूँ। ये सारे सहाबी से पहले हम आम बात कर लेते हैं कि आम जब ये इन्होंने अभी तक इस्लाम कबूल नहीं किया था, ये सारे के सारे इन्होंने सोचा कि अब मक्का फतह हो गया, हम क्या कर सकते हैं, हम यहाँ से भाग जाते हैं, तो मक्का से बाहर निकल गए थे। तो ये वो लोग हैं, इनकी अब स्टोरीज पढ़ेंगे। इनमें से उम्मे हानी का हम जिक्र पहले कर लेते हैं क्योंकि ये तो खातून थी और ये भागी थोड़ी थी। तो उम्मे हानी बेसिकली हजरत अली और हजरत जाफर रजी अल्लाह अन्हुम की बहन थी और इन्होंने भी बेसिकली फतह मक्का के दिन इस्लाम कबूल किया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेसिकली गुसल फरमा रहे थे, हजरत फातिमा ने चादर तानी हुई तो उम्मे हानी अंदर आई हैं और उम्मे हानी ने फिर बताया, आप सल्लम ने पूछा कि कौन है पर्दे के पीछे से, तो इन्होंने बताया कि मैं उम्मे हानी हूँ। फिर ये कुछ अपने ससुराल वालों को अमान की बात करना चाहती थी, वो इन्होंने अमान की बात की और इसके बाद ये वहीं पे बैठी तो आप सल्लम बाहर आए। फिर आपसे सल्लम ने सलातुद्दुहा जो है वो अदा की, इसका टाइम शुरू होता है इशराक के बाद और जोहर से जवाल के वक्त से पहले पहले इशराक के बाद, ये 10-11 वाला जो टाइम होता है ये वाला, ये जो टाइम है। तो आपसे सल्लम ने 8 रकतें अदा की। वैसे तो नफल नमाज है 2 से 8 जितनी भी पढ़ सकते हैं लेकिन सुन्नत 8 है। आपसे सल्लम ने 8 रकतें अदा की। तो ये जो सलातुद्दुहा की जो हमें हदीस मिलती है वो इस वक्त की यहाँ से मिलती है। और उम्मे हानी आपसे सलम के चचा की बेटी थी, कजन थी, तो आपसे सलम ने इनको पैगामे निकाह भी दिया और इस वक्त दिया के बाद में दिया, अब ये नहीं लिखा हुआ लेकिन सिंस ये एक वाकया हुआ था तो इस वजह से ये मैं आपको बता रही हूँ कि आपसे सलम ने इनको पैगामे निकाह भी दिया था। तो इन्होंने सोचा और ये कहकर मना कर दिया था उम्मे हानी ने कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे बच्चे हैं, पिछले शौहर से मेरे बच्चे हैं, तो मैं अपने बच्चों की वजह से आपका हक सही से अदा नहीं कर सकूंगी, यानी मैंने उनके भी हक अदा करने हैं, उनका भी ख्याल करना है, फिर आपके जो हक है उसमें मुझसे कोताही हो जाएगी। इस वजह से उन्होंने फिर उसको कबूल नहीं किया था। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस पर फिर और तारीफ की थी कुरैश की औरतों की, एग्जैक्ट वर्ड हदीस के मुझे याद नहीं है लेकिन थोड़ा थोड़ा मफहूम मुझे उसका याद है। आपसे सल्लम ने फरमाया था कि कुरैश की औरतें बेहतरीन औरतें हैं और वजह आपने यही बताई थी कि वो अपने उन्हें अपने बच्चों की फिक्र होती है, वो अपने बच्चों की तरबियत की फिक्र करती है, इसलिए वो बेहतरीन औरतें हैं। आप लोग अगर सर्च करेंगे तो आपको ये हदीस मिल भी जाएगी, वैसे क्लास के बाद मैं इंशाल्लाह ढूंढ भी लूंगी। तो ये उम्मे हानी का वाकया था और कजन थी आपसे सलम की और बहन थी हजरत अली की। अच्छा, फिर सफवान बिन उमैया कौन थे? उमैया बिन हलफ जो था हजरत बिलाल का जो मालिक था जो कि बदर में मर गया था, मरा था तो उसको जमीन कबूल नहीं कर रही थी, उसका जिस्म पिघलता जा रहा था तो पत्थर रख के अल्टीमेटली उसकी बॉडी को कवर कर दिया गया था, वो वाला। ये वाकयात मैं पिछले भी कभी रिपीट कर देती हूँ, अगले भी कभी बता देती हूँ, दोबारा जाके रिपीट भी करती हूँ, इसकी वजह आपको पता है ताकि पक्के हो जाए आपके जहन में और जब भी जिसका नाम आए उससे रिलेटेड पर्टिकुलर वाकयात आपके जहन में फौरन आए, ये चीजें आपको ऐसे ही पक्की याद होनी चाहिए। तो सफवान बिन उमैया ने बेसिकली क्या सोचा, इन्होंने सोचा कि अब तो कुछ नहीं हो सकता मुझे, बस मैं मक्का छोड़ के जा रहा हूँ। ये मक्का छोड़ के जद्दा की तरफ भाग गए
और जद्दा की तरफ गए हैं, तो इनके जो कजन थे उमैर बिन वहब, अब ये भी बात आपको याद होना चाहिए, बदर के फौरन बाद उमैर और सफवान आपस में बातचीत कर रहे थे गजवे बदर के बाद मक्का में, और ये वाकया मैंने आपको सुनाया था, जब उमैर ने कहा कि जी मैं अगर मेरे बच्चों का मसला ना होता ना, मैं जाके आप सल्लम को नाउजुबिल्ला कत्ल करते, तो सफवान ने बोला कि तुम जाके कत्ल करो, तुम्हारे बच्चे मेरी जिम्मेदारी, तुम्हारे बच्चों को मैं अपने बच्चों की तरह रखूंगा, खुद खर्चा करूंगा, तुम जाओ जाके कत्ल करो। तो ये इन दोनों में तय पाया था, आपस में बात हुई है रातों रात, कोई तीसरा बंदा नहीं था। उमैर निकले हैं, गए हैं मदीना में तलवार लेके, और जाके आप सल्लम से मस्जिद में दाखिल हुए कुछ पूछने के लिए, मुझे ये भूल गया कि बात क्या करनी थी, उन्होंने बहाना क्या बनाया ये मुझे भूल गया। तो खैर किसी बहाने से आप सल्लम से बात करने के लिए आए हैं, तो आप सल्लम ने फरमाया कि ये तलवार क्यों पकड़ी हुई है, तो इन्होंने कहा कि यार मोहम्मद ये तलवार तो उस वक्त बदर में भी नहीं काम आई, तो अब क्या काम आनी है, ऐसे ही पकड़ी हुई है मैंने। आसम ने बताया कि नहीं, तुम्हारी और सफवान की ये बातचीत हुई थी कल, इस वजह से तुम आए हो, जितने भी बीच में दिन लगे, हफ्ता तो लगा होगा ना उन्हें आने में, उस दिन ये बात हुई थी तुम्हारी, इसलिए तुम आए हो। तो उमैर ने बोला कि आपको कैसे पता चला, तो आपसे सामने बताया कि मुझे अल्लाह ने बता दिया, तो उसको तो पता था कि उमैर के सफवान के अलावा किसी को पता ही नहीं है, तो ये फौरन इन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया, कत्ल करने आए थे इस्लाम कबूल कर लिया, वापस जाके सफवान वापस चले गए, सफान को बताया तो वो आग बगोला हुआ और दोनों की दोस्ती खत्म हो गई। तो ये वाकया उस वक्त मैंने सुनाया था, आपको याद होगा। ये उमैर जो है ये तो मुसलमान थे तब से, तो उमैर ने आपसे सलम खिदमत में हाजिर हुए और अर्ज किया कि या रसूल अल्लाह जो सफवान है वो चला गया छोड़ के, आप प्लीज उसकी अमान का ऐलान कर दें, आप ऐलान कर दें कि उसको पनाह मिलेगी, उसको कत्ल नहीं किया जाएगा, उसको देख के कत्ल नहीं किया जाएगा, उसको अमान दे देंगे आप, प्लीज ये वादा कर लें तो मैं उसको ढूंढ के वापस ले आता हूँ। तो इस पर फिर आप सल्लम ने अमान दे दी उनको, और फिर उमैर ने कहा कि मुझे अलामत के तौर पे कोई चीज भी दीजिए, तो मान जाए कि वाकई उसको अमान मिली हुई है। आप सल्लम ने अपना अमामा जो था वो उनको अनायत किया, ये लोग एक दूसरे की चीजें भी बहुत अच्छे तरीके से जानते थे ना, तो अमामा जो पगड़ी होती है सर पे बांधने वाली, वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको दे दी उमैर को, उमैर रजी अल्लाह तआला अन्हु गए हैं सफवान को ढूंढने के लिए, उनको मिले हैं, तो दोनों में आपस में जो भी तल्ख कलामी हुई है पहले फिर बातचीत हुई है, उमैर ने बताया है कि नहीं मैं तुम्हें पकड़ने मारने नहीं आया बल्कि तुम्हें लेने के लिए आया हूँ, और ये अमान के तौर पर भी आपसे सल्लम ने दिया है, तो आप आ जाए। ये फिर वापिस आ गए, वापिस आ गए मक्का में, आपसे सल्लम को मुलाकात की है, और मक्का में इन्हें ले आया गया वापस, वहां पे ये दोबारा रहने लगे, लेकिन इस्लाम इन्होंने अभी भी कबूल नहीं किया। ये फिर जब इसके बाद फौरन होगी गजवे हुनैन, गजवे हुनैन के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब माल मिला है, माल गनीमत, और हुनैन में इतना ज्यादा माल गनीमत मिला है कि खैबर से भी ज्यादा था, खैबर में हमने पढ़ा था ना कि बहुत ज्यादा माल गनीमत मिला था, खैबर में इतना माल गनीमत मिला था कि मुसलमानों के हालात ही बदल गए थे। वाकया ईला भी रहता है हमारा, वो हमने अभी कवर नहीं किया, वो खैबर के बाद पेश आया था, तो चले फतह मक्का के बाद इंशाल्लाह वो वाकया पढ़ लेंगे। तो इतना ज्यादा माल खैबर में भी मिला था, अभी हुनैन में उससे भी बहुत ज्यादा मिला, तो आपसे सलम ने इतनी सखावत का मुजाहरा किया था कि इन लोगों को भी जो नए नए मुसलमान थे, और फिर ये लोग जो कि मुसलमान हो सकते थे, पोटेंशियल मुस्लिम थे कि अल्टीमेटली ये आ ही जाएंगे, इनको थोड़ा मजीद मोटिवेट किया जाए, तो आपने इनको भी बहुत सखावत दिखाई, इनको भी माल दिया, तो फिर हुनैन के बाद जो मुसलमान हो गए, तो इसके बाद हमेशा इस्लाम पर इन्होंने जिंदगी गुजारी और बहुत अच्छे मुसलमान बनते रहे, सफवान। इसके बाद इकरमा, इकरमा कौन थे, ये अबू जहल के बेटे थे, वो अबू जहल जिसको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिरौन उम्मत कहा, और इसका अबू जहल की तो स्टोरी मुझे रिपीट करने की जरूरत ही नहीं, आप लोगों को पता है, बनु मखजूम क्या जो बनु मखजूम के जो सरदार थे वो तो वलीद बिन मुगीरा थे ना, जो हजरत खालिद बिन वलीद के वालिद, वो उनकी डेथ तो नेचुरल डेथ हुई थी मक्का में, अबू जहल बदर में मारा गया, और ये सेकंड इन चार्ज था वलीद बिन मुगीरा का, बनु मखसूम में, उसका बेटा इकरमा। इकरमा अब जाहिर है इकरमा भी फिर सरदारों में से, सफवान भी, फिर ये दोनों अब यंग थे, लेकिन इतने भी यंग नहीं, 30s 40s में सरदार तो थे ना, तो इकरमा जो है अब इसने क्या किया, इसने भी फैसला किया कि मैं अब यहाँ नहीं रहूंगा, मैं अब चला जाता हूँ, तो ये यमन की तरफ चले गए। यमन जाने के बाद फिर इन्होंने किसी वजह से सोचा कि मैं वापस चलता हूँ मक्का की तरफ, कोई डिसीजन लिया होगा इन्होंने कि यमन में नहीं रह सकते या क्या चक्कर है, तो जब ये वापस आने लगे हैं यमन में, यमन से
तरफ जब कश्ती में बैठे हैं तो रस्ते में शदीद तूफान आया पानी में, तो जो कश्ती का मल्लाह था उसने सारों ने जब अपने अपने बुत पुकारने शुरू किए ना, मल्लाह ने कहा कि भाई अब ये बुत हमारी मदद नहीं करेंगे, तो आपको भी हम तुम सबको भी पता है, मुझे भी पता है, बुतों ने अब हमें नहीं बचाना, अब हमें बचाने वाला सिर्फ अल्लाह ही है, तो इन सब को छोड़ो और सिर्फ अल्लाह से मांगो। तो उस वक्त ये कहते हैं कि मुझे एहसास हुआ कि जब ये बुत मुश्किल तरीन वक्त में हमारी मदद नहीं कर सकते तो फिर हम इनको क्यों पुकारते हैं, तो फिर हम आम हालात में वापस जाकर अमन के हालात में इन्हें क्यों पुकारते हैं जब ये मुश्किल में हमारी मदद नहीं कर सकते। उस वक्त मुश्किल तरीन हालत में ना एहसास हुआ है इन्हें। ये भी कहा जाता है ना, आपने ये सुना होगा, ये जो मुल्हिद होते हैं, एथीस्ट होते हैं, ये तभी तक बस कहते हैं कि जब खुदा कोई नहीं है, खुदा कोई नहीं है, जब तक इनका जहाज क्रैश नहीं होने लगता। जहाज में बैठे हो ना, क्रैश होने लगे, ऐसा एक क्लिप भी है, क्लिप भी एक बना हुआ है ऑनलाइन, वीडियोस अगर आप ढूंढेंगे ना तो आपको ऐसे रील क्लिप भी मिल जाएगा। तो वो जहाज जब क्रैश होने लगता है ना, जब ओ गॉड करने लगते हैं, वरना जी वी डो नॉट बिलीव इन गॉड, ये सिस्टम चल रहा होता है। तो यही इनको फौरन एहसास हुआ और उस वक्त इन्होंने अल्लाह से दुआ की कि या अल्लाह, अगर तूने इस तूफान से मुझे निकाल लिया, बचा लिया, तो मैं फौरन इस्लाम कबूल कर लूंगा और वापस मक्का चला जाऊंगा। तो ये अल्लाह ताला ने बचा लिया, ये जद्दा पहुंचे हैं, जद्दा से फिर वापस मक्का पहुंचे हैं, और फिर इनकी जो वाइफ थी ना, उम्मे हकीम उनका नाम था, उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जाकर ना ऑलरेडी अमान इनकी ले ली थी, इनके लिए अमान भी वो ले चुकी थी। तो ये जब फिर वापस आए हैं, मैं यहाँ से पढ़ लूँ कुछ, रह नहीं यार, हाँ जी, उम्मे हकीम, अच्छा यहाँ पर ये भी लिखा हुआ है कि उम्मे हकीम यमन गई और इनको मुसलमान करके लेके आई, ये दोनों वाक्यात में हालात देखकर ये मुसलमान हो गए, या उम्मे हकीम ने भी जाकर इन्हें कन्विंस किया, इनकी बीवी ने, और उस पे भी ये कन्विंस हो गए मुसलमान। दो तीन चीजें आपको कन्विंस कर देती हैं कि इतनी बात कर रहा है, तो ये भी वाकया हो रहा है, तो इंसान के दिल में ईमान दाखिल हो रहा होता है, बीवी की बात भी हो गया, वो वाकया हुआ उससे भी हो गया, तो इस तरह बहुत सारी बातों का भी असर हो रहा था। तो अल्टीमेटली वो मुसलमान हो गए, और मुसलमान होने के बाद फिर मक्का में आए तो आपसे सलम उनको देखा, तो आपसे सलम खुशी से फौरन उठ खड़े हुए, इस तेजी से उनकी तरफ बढ़े के जिस्म मुबारक पर चादर तक न थी, इतनी खुशी खुशी आपसे सलम उनकी तरफ बढ़े हैं, और आपने ये नहीं ख्याल किया कि इसका बाप मेरा इतना बड़ा दुश्मन था और उसने इतनी मुझे तकलीफें पहुंचाई मक्का में, क्या कुछ प्लानिंग नहीं की, मक्का के जो दौर था 13 साल का आपको याद होगा, खुद भी इस्लाम ने कबूल किया और कितने लोगों को इस्लाम कबूल करने से रोका। अगर ये सरदार मान जाते ना तो बाकी लोग तो बड़े आराम से मांग जाना था बाकी लोगों ने, लेकिन ये सरदार ना खुद माने और ना ही इन्होंने दूसरों को माना मानने दिया। तो ये इकरमा का वाक्या था, और ये भी फिर इकरमा का, ये हमारी जो टेक्स्ट बुक्स नहीं होती थी इस्लामियात की, उनमें एक वाक्या लिखा होता था, आप लोगों को भी शायद याद हो, कि कोई जंग हुई हजरत उमर के जमाने में, नाम मुझे अब नहीं याद, तो उसमें एंड में जो शहीद हो रहे थे वो तीन लोग थे, नीचे शहीद बस शहादत के करीब करीब थे और नीचे लेटे हुए थे, और वो पानी पानी कर रहे थे, तो एक सहाबी ने एक के पास पानी लेकर आए, तो उन्होंने पीने लगे तो उन्होंने देखा कि दूसरा वो दूर भी शख्स मर रहा है, वो भी पानी पानी कर रहा है, उन्होंने कहा कि नहीं पहले उसको दो, तो वो उसके पास गए तो उसने कहा कि वो पीने लगे तो उसको तीसरे की आवाज आ गई, तो इतनी शदीद हालत खराब, प्यास, फिर भी उनको दूसरे की फिक्र हो रही है, तो उन्होंने कहा कि नहीं उस तीसरे को पहले दो कि उसको ज्यादा प्यास लगी होगी। वो उसके पास जब लेकर गया ना पानी, वो तीसरा फौत हो गया, वो वापस दूसरे के पास लाए, दूसरा भी फौत हो गया, शहीद हो गया, पहले के पास लाए पानी वापस, पहले भी शहीद हो गए। इन्हीं में इनमें तीनों में इकरमा थे बेसिकली, कौन सी वाली पोजीशन पे लग गया मुझे याद नहीं है, लेकिन वाकया मुझे याद है, और इनमें भी इन्हीं में थे इकरमा, और इस तरह इनकी फिर शहादत हुई, इतना फिर इस्लाम इनका पक्का हो गया, ऐसे अच्छे मुसलमान हुए कि अल्लाह ताला के रास्ते में जान ही दे दी। फिर ये अब्दुल्ला बिन जबारी थे, अब्दुल्ला बिन जबारी, हाँ जी, एक सेकंड, मैं इनके नाम की स्पेलिंग जरा सही देख लूँ, हाँ जी, जाबरी, जाबरी लिखा हुआ है, जाबरी, इसमें मैंने आइन बाद में डाला है, चले ठीक है। अब्दुल्ला बिन जाबरी जो है, ये बहुत बड़े शायर थे, बहुत ही बड़े शायर, या शायर तारीफ जो है ना, उसमें इनका शायर मजीद लिखा हुआ है, इतने मजद वाले, शान और शौकत वाले शायर थे, बड़े शायर, और वो साबित रजी अल्लाह तआला अन्हु का, कि आपसे सलम ने उनको फरमाया था कि तुम ये शेर कह रहे हैं, अब्दुल्ला बिन जाबरी शेर कह रहे हैं इस्लाम के खिलाफ, तो तुम भी इन्हें जवाब दो, शेर कहो आगे से।
तो हजरत हसन ने पूछा था कि या रसूल अल्लाह मैं क्या शेर कहूँ, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बोला कि जिब्राइल तुम्हारी मदद करेंगे, तुम कहो, तुम बोलो, ठीक है। तो ये वो शख्स हैं जिनके अगेंस्ट फिर हजरत हसन, जो कि खुद इतने बड़े शायर हैं, वो और हजरत जिब्राइल ने उनकी मदद की, और वो उन्होंने भी शायरी कही, ये इतने बड़े शायर थे ये। तो इन्होंने भी सोचा कि बस अब खत्म हो गया सारा सिलसिला, मुझे मैंने मक्का में रह के क्या करना है, मुझे यहाँ से निकल जाना चाहिए। तो ये भी यहाँ से निकल गए थे, ये निकल कर नजरान चले गए, नजरान की तरफ भाग गए। नजरान का इलाका याद है ना, जो अरब के बॉर्डर्स पे था, वो बॉर्डर्स जो कि नॉर्थ की तरफ बनते हैं ना, पर्शियन ये एम्पायर की तरफ, ये रोमन एम्पायर की तरफ, जो टच करते हैं क्रिश्चियन ज्यादा थे, तो नजरान की तरफ चले गए। वहां जाकर इन्होंने सोचा, फिर तो अकल मन्ना, फिर इतने बड़े शायर है तो अकल वाले ही होंगे। तो इन्होंने वहां जाके सोचा कि मैं यहाँ पे गैर लोगों में रहूं और बुत परस्ती पे कायम रहूं, और बुतों ने हमारी कोई मदद भी नहीं की, तो क्यों ना मैं अपने लोगों में वापस चला जाऊं, अपनी जगह पे रहूं, अपनी सोसाइटी में जहां पे मेरी इज्जत है, मकाम है, और मैं इस्लाम को कबूल करूं, मैं क्यों ना करूं, क्यों मैं कब तक भागता रहूंगा, कितनी देर तक मैं भागता रहूंगा। और अल्टीमेटली इन्होंने फैसला किया और वापस आ गए, और वापस आकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात की, और वहीं पर इस्लाम कबूल कर लिया, और आपसे मिलकर भी बहुत ज्यादा खुश हुए, और इस्लाम के हक में बहुत ज्यादा शायरी कही, बहुत ज्यादा। उस वक्त आपसे सल्लम को मिलकर भी इन्होंने शायरी कही, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया कि मैं हमेशा इख्तलाफ करता रहा इस्लाम के लिए, हमेशा इसके खिलाफ बात करता रहा, लेकिन इसकी कोई वजह नहीं बनती थी, और अब इस्लाम की खूबसूरती नजर आ रही है, और इस्लाम ही सच्चा दीन है, मैं मुसलमान ही रहूंगा। तो फिर इन्होंने शायरी कही, मुख्तलिफ शायरी, इसके बाद भी ये शायर थे बड़े बड़े, फिर इन्होंने इस्लाम के दिफा में, इस्लाम की तारीफ में बहुत शेर और शायरी की, और अल्टीमेटली जो पहले इन बुरी शायरी करते थे उसको इन्होंने रिप्लेस कर दिया अपनी शायरी अच्छी शायरी से। और एक मरतबा ये वो शायर थे जिन्हें आपसे सलम ने खुशी में फिर अपनी फादर अपनी रिदा तोहफतन भी दी थी, गिफ्ट भी की थी इनकी शायरी सुनकर, ये वो शायर थे। इसके बाद वहशी का वाकया तो थोड़ा सा मैंने कल भी सुना दिया था, वहशी वो जिन्होंने हजरत हमजा को कत्ल किया था, शहीद किया था, तो वहशी भी भाग गए थे, ये भी भागे हैं, तो भाग गए हैं, तो इनको कुछ इनके दोस्तों ने समझाया कि भाई तुम आखिर कब तक भागते रहोगे, क्या करोगे, तुम जाके माफी क्यों नहीं मांग लेते। तो लोगों ने इनको बताया कि अगर तुम इस्लाम कबूल कर लोगे ना तो तुम्हें माफ कर दिया जाएगा। अब इनका जाहिर है इनको देखकर कत्ल करने का हुक्म था ना, कसास के लिए, कि कत्ल के बदले में कत्ल, इन्होंने हजरत हमजा को कत्ल किया था, शहीद किया था, तो लोगों ने इन्हें समझाया कि अगर तुम इस्लाम कबूल करके माफी मांग लेते हो ना तो तुम्हें कुछ भी नहीं कहेंगे, तुम्हें ये नहीं पता कि इस्लाम के बाद माफी हो जाती है। तो जब इन्हें ये पता चला है, इन्होंने अपना सर लपेटा, चेहरा लपेटा, पूरा का पूरा चेहरा लपेट लिया कि कुछ भी ना नजर आए, बहुत ही मामूली सी आंखें, और आप सल्लम के सामने ये गए हैं, और जाकर इन्होंने कलमा पढ़ा है तो मुंह खोला है, अशहदु ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, फिर इन्होंने चेहरा खोला। तो आपसे सलाम ने फिर पूछा तुम वहशी हो, तो इन्होंने कहा कि जी। तो आपसे सलाम ने इनसे पूछा कि मुझे बताओ तुमने कैसे कत्ल किया था हजरत हमजा को, हमजा को कैसे मारा था, कैसे कत्ल किया था, ये मैंने वाकया आपको उहद के मौके पे भी वैसे सुनाया।